नहीं, फिर मंकी को बुलाओ। मैं पानी करता हूँ। फिर बुलाओ, बुलाओ ना उसको। आ जाओ। लगे हुए थे क्योंकि उधर जाता है तो मेरा भतीजा जो है उसको गले मिलता है। अच्छा। और उस दिन कहते हैं सारे घर वाले परेशान थे हम सारे दिन के। ओए ओए ओए, क्या कर रही है? और कहते हैं बाहर जा रही हो? कहते हैं हेलो माँ आप कहाँ हो? तो माँ भी और दादी भी परेशान है। माधु, फिर बुलाओ मंकी को। बड़े बात पाल करता हूँ, पाली करता हूँ। मैं पानी